अरे वाह, हर चीज डील में। वेरी स्मार्ट। कर दी ना बेवकूफी। हनी भी सस्ता वाला ले आए। पर क्या पर? सस्ते हनी में मिलावट हो सकती है। हमारी सेहत का कुछ तो ख्याल रखो। सस्ते हनी में शुगर की मिलावट और एंटीबायोटिक जैसे हानिकारक तत्व हो सकते हैं। डाबर हनी देश के कई प्रदेशों से शुद्ध हनी के कलेक्शन, फिर इम्प्योरिटीज के फिल्ट्रेशन और 60 से ज्यादा क्वालिटी टेस्ट के बाद टेम्पर प्रूफ बॉटल्स में पैक होकर आप तक पहुंचता है। प्योर हनी, डाबर हनी।